अभी अभी बूसिंग का काम हुआ है दोस्तों, वही चेकअप कर रहे हैं हम लोग। लास्ट चक्कर है दोस्तों, लद रही है गाड़ी, उसके बाद मेरी लदेगी, फिर वहीं से हम चल जाएंगे। मौसम देखिए कितना अच्छा हो रहा है, कितना अच्छा, जना रहा है कि पानी आ जाएगा। देख रहे हैं उधर का मौसम कितना भयंकर लग रहा है देखने में, और यहाँ पे गर्दा गर्दा मचा है। अभी अभी गए थे धीना, हम लोगों को यहाँ से है 12 किलोमीटर दूना, वहीं पे गए थे टुकड़ी लाद कर।